नमस्कार दोस्तों, मोबाइल आउट का विशेष स्वागत है। दोस्तों मेरे पास ये जो टीवी आया हुआ है तो मैं आपको और जैसे कि आपको मैं दिखा दूँ, ये आप देख सकते हो टेलीविज़न हमारा चल रहा है, लेकिन इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो इसमें साउंड की क्या दिक्कत है दोस्तों, मैं आपको बता दूँ। तो जैसे आप देख पा रहे हो, ये जो कि ये टीवी वाले जो भी ये स्पीकर हैं, इनको मैंने कनेक्ट मतलब फिर से अलग कर दिया है और अलग से मैंने ये स्पीकर ले रखा है। इसको मैंने अलग से जोड़ा हुआ है कि कहीं ना कहीं होता है, कभी कभार स्पीकर भी ख़राब हो जाते हैं। तो इस चक्कर में मैंने क्या किया, अभी मैंने ये स्पीकर लगा रखा है, फिर भी इसमें कुछ नहीं आ रहा है। तो मैंने जैसे कि अभी आप देख सकते हो मेरे पास ये आपको मैं दिखा दूँ, ये हमारे जो वोल्टेज है ना, आप देख सकते हो वोल्टेज ये आ रहे हैं और ये हमारे वर्टिकल के वोल्टेज हो जाते हैं। अब आ जाते हैं हम इसकी साउंड के लिए। तो ये साउंड के वोल्टेज जो आप देख सकते हो, ये 8 वोल्ट आ रहे हैं। तो दोस्तों ये 8 वोल्ट साउंड के वोल्टेज आ रहे हैं, जबकि आपको पता है कि 16 वोल्ट तो कम से कम 15 वोल्ट से 16 वोल्ट की सप्लाई होनी चाहिए, जो कि नहीं है ये। तो हमने जब ये यहाँ पर ये हम जो अब आप देख सकते हो ये आईसी है, ये आईसी। तो इसको मैं अभी सोल्डर रिमूव कर दिया है मैंने, और ये मैं तो दोस्तों सोल्डर रिमूव करने के बाद मैं एक बार आपको सप्लाई चेक करा देता हूँ इसकी। तो आप देख सकते हो ये हमारी जो सप्लाई है, आप देख सकते हो यहाँ पर प्रॉपर तरीके से 21 वोल्ट हो गए हैं इसके। तो इससे कम नहीं होनी चाहिए, ये हमारे 21 वोल्ट आ रहे हैं। और तो ये शॉर्ट आईसी थी दोस्तों, तो अभी इस आईसी को मैं ओपन करके देखूंगा आईसी की कंडीशन क्या है और आपको मैं दिखा दूंगा। तो अभी मैं आईसी को निकाल लेता हूं। और तो दोस्तों आईसी को मैंने यहां से निकाल लिया है और ये है मेरे पास इससे निकली हुई आईसी, जो कि आपको दिखा दूं मैं। ये इसका आप देख सकते हो कुछ फटी हुई है, आप देख ही सकते हो। 2 से 3 नंबर इसका 2 से 3 नंबर है। और ये है एक मेरे पास नई आईसी, जो कि इसकी भी वैल्यू CB 2 से 3 ही है दोस्तों। इसमें एक 0 का अंतर है, बाकी वैल्यू सेम है, 0 से कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारा इस जगह लगाने पर प्रॉपर सही से काम करेगी। तो अभी हम इसको यहाँ लगा देंगे, यहाँ आप देख सकते हो यहाँ लगानी है हमें। तो अभी लगा के आपको और सोल्डर करके फिर एक बार चेक करा देंगे। तो अभी मैं आईसी को लगा लेता हूँ। तो मैंने आईसी को लगा लिया है और अब मैं सेट को कर लेता हूँ ऑन, और हम इसकी साउंड की टेस्टिंग कर लेते हैं और देखते हैं आवाज़ आती है नहीं। तो दोस्तों आपको दिख ही रहा होगा साउंड हमारे एकदम ओके आ गया है दोस्तों। ये फॉल्ट जो था सब का हमारा क्लियर हो गया है कि जब तुम्हें सबको पता नहीं होगा कि ये बच्चा इलेश का नहीं बल्कि मेरा लाइक सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलो दोस्तों।